হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম। আপনারা সবাই কেমন আছেন? আশা করি আপনারা সবাই ভালো আছেন। আমি আজকে আপনাদেরকে দেখাবো এক্সস্ট ফ্যানের মোটর কিভাবে আপনারা ফিক্স করবেন, তারই একটা ভিডিও। তো চলুন ভিডিওটি শুরু করা যাক। আর তার আগে বলে রাখি, যারা যারা আমার এই চ্যানেলটির নতুন দর্শক তারা অবশ্যই আমার এই চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করবেন এবং পাশে থাকা বেল আইকনটি প্রেস করে দেবেন। এরপরে যে কোনো নতুন ভিডিও আপলোড দিলে আপনাদের কাছে নোটিফিকেশন পৌঁছে যাবে। আর যারা যারা পুরনো দর্শক তাদেরকে থ্যাংক ইউ সো মাচ। আর ভিডিওটি কেমন হলো তা অবশ্যই আমার কমেন্ট বক্সে আমাকে জানাতে বলবেন না। किधर गया वो नट बोल्ट? हाँ, किधर गया नट बोल्ट? बोल्ट लेकर। बोल लेके गया। हाँ, नट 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 दिया था ना उसको। वो तो नीचे गया, मैंने बोला एक एग्जॉस्टेबल लेके आना है। अब उठाओ। उठाओ तो मैं अकेला उठा दूंगा, अब नट बोल्ट कौन डालेगा? मोटा ही है, बस काम का नहीं है। वाह भाई वाह, क्या बात है। अभी आ गया ना पॉइंट पे। एक मिनट, मैं आ जाऊँ कैसे? ऐसे आओ उधर से, ऐसे कैसे? जैसे मैं आया हूँ। ये नीचे का हिस्सा पे आना चाहिए ना, ये ऊपर हो गया थोड़ा। क्या? ये और वो अभी आएगा। हाँ? आएगा कितना कैसे? ऊपर आएगा? कौन सा? हाँ, नहीं नहीं, ये और ये नीचे का हिस्सा पे आना चाहिए। नहीं ये सीधा चलता है ना। ये लेवल चाहिए ना इसका, ये और ये दोनों लेवल चाहिए। ये हाँ, ये नीचे का लेवल चाहिए, ये ऊपर का लेवल चाहिए। हाँ। साइड में चलेंगे क्या? तो ये तो बराबर नहीं है ना। ये अभी थोड़ा वो नीचे को भाग गया ना समझ का। अब बताओ। हाँ, अभी लग रहा है। नीचे वाला पोजीशन में रहेगा। हाँ? हाँ, ये हल्का सा लूज होना चाहिए। है?
अभी क्या हुआ? वो तो कुछ नहीं ढीला है, है। ढीला है।